तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे कैशवर्ड ऐप के बारे में। तो दोस्तों आपने इस ऐप के बारे में काफ़ी ज़्यादा यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर सुना होगा, जिसमें कि हम कुछ वीडियोस को देखकर या कुछ टास्क कंप्लीट कर कर पैसा अर्न करते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा क्या इस ऐप से आप सच में पैसा अर्न कर पाओगे या नहीं। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा मैं डेली बेसिस पर आपके लिए नई नई ऐप लेके आता हूँ। तो इसी बेसिस पर दोस्तों मैं आज कैशवर्ड का पूरा डिटेल रिव्यू करूंगा और आपको बताऊंगा कि इसमें आप कितना पैसा अर्न कर पाओगे। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक स्ट्रेटजी बताऊंगा जिससे कि आप इस ऐप से काफ़ी अच्छा पैसा अर्न कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब दोस्तों बात करता हूँ कैशवर्ड ऐप के बारे में। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको सिंपल इसके बारे में बता देता हूँ कि इसमें क्या-क्या है। तो सिंपल जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों मैंने कैशवर्ड की ऐप उसको ओपन कर रखा है और उसमें इसमें कुछ टास्क हमें देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि इनवाइट कोड हो गया, वॉच वीडियोस हो गया, है ना? कुछ ऐप्स हैं जैसे कि योलो 247 है ना, फन डबल एट करके ऐसी कुछ ऐप है जिनको हमें डाउनलोड करना पड़ेगा और इसमें हमें पॉइंट मिलेंगे, जो कि हम पॉइंट को कन्वर्ट करके पैसा इसमें कन्वर्ट कर पाएंगे। तो सिंपल दोस्तों, ज़्यादा देखा जाए तो ज़्यादा कुछ मतलब टास्क तो ज़्यादा हार्ड नहीं है, लेकिन अब हम देखेंगे इसमें मतलब पैसा हमें कितना देखने को मिलता है। यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे होगे मेरा जो बैलेंस है वो 9 रुपये आपको शो हो रहा होगा। ये बैलेंस दोस्तों मुझे सिंपल जब मैंने साइन अप किया था तब मुझे ये बैलेंस देखने को मिला था। अब दोस्तों इसमें जो कितने पॉइंट पर हमें कितने पैसे मिलेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे जो अकाउंट में दोस्तों पॉइंट है वो 90,000 पॉइंट है, जिससे कि हमें जिसका कन्वर्जन आ रहा है 9 रुपये, यानी कि 10,000 पॉइंट का हमें 1 रुपये देखने को यहाँ पर मिल रहा है। ठीक है ना, तो जो कि काफ़ी कम समझ में आ रहा है ना। और सिंपल यहाँ पर विथड्रॉल पर दोस्तों मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले विथड्रॉल का भी, क्योंकि काफ़ी लोगों को दिक्कत होती है विथड्रॉल से कि कितना विथड्रॉल इसमें देखने को मिलेगा, विथड्रॉल होता है या नहीं होता। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप 7 लाख पॉइंट करेंगे, आपके पास 70 रुपए होंगे, तब जाके आप इसमें विथड्रॉल ले पाएँगे। विथड्रॉल का दोस्तों इन्होंने एक सिंपल ऑप्शन रखा है यूपीआई के थ्रू, अभी पेटीएम और अमेज़न ये सब इनके सस्पेंड चल रहे हैं, तो आप यूपीआई के थ्रू ईज़िली इसमें विथड्रॉल ले पाएँगे जब आपके पास 70 रुपए होंगे। तो बैक आता हूँ दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो ये सिंपल सा दोस्तों कुछ टास्क हैं। जैसे कि दोस्तों मैंने एक टास्क मैं आपको करके दिखाता हूँ, यहाँ पर वॉच वीडियोस का था। इसमें आप जैसे ही एक वीडियो वॉच करेंगे, रिवार्ड पर क्लिक करेंगे दोस्तों, तो आपको सिंपल जो रिवार्ड है दोस्तों वो देखने को मिल जाएगा। यानी कि यहाँ पर मुझे 10,000 कॉइन है वो मिल गए हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बैलेंस दिखाता हूँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं आप मेरे 10 रुपये हो गए हैं। ठीक है ना? तो सिंपल दोस्तों ऐसे ही कुछ टास्क हैं जिनको आप कंप्लीट करोगे तो आपको जो है वो अर्निंग आपकी होती चली जाएगी। यहाँ पर आपको इनवाइट कोड दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप इनवाइट कोड डालेंगे तो आपको यहाँ पर भी जो 20,000 कॉइन है वो मिल जाएँगे, उसका आपको 2 रुपए मिलेगा। तो देखा जाए दोस्तों, ऐप तो देखो ऐसी जो ऐप होती हैं उनमें दोस्तों अर्निंग तो होती है, मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगा कि इसमें अर्निंग नहीं होती है, ठीक है ना? अर्निंग होती है, गारंटेड अर्निंग होती है। लेकिन दिक्कत दोस्तों क्या होती है, आप जब उसमें अर्निंग करोगे तो काफ़ी आपको टाइम लगेगा अर्निंग करने में, क्योंकि दोस्तों एक-एक टास्क में 10,000 कॉइन मिल रहे हैं। कॉइन तो आपको देखने को ज़्यादा मिल रहे होंगे, 10,000 कॉइन है या 20,000 कॉइन है, यहाँ पर नीचे आओगे तो आपको 14-14 लाख कॉइन मिलेंगे, ठीक है ना? लेकिन उसमें होता क्या है दोस्तों, 10,000 कॉइन का आपको 1 रुपए देखने को मिल रहा है, यानी कि 1 लाख कॉइन का आपको 10 रुपए देखने को मिलेंगे, समझ रहे हो? तो यहाँ पर आपको 10 लाख कॉइन भी होंगे ना आपके, तो आपको कितना मिलेगा? ओनली 10 रुपए। तो दोस्तों इस चीज़ को हमें समझना होगा। ये जो ऐप होती हैं उनमें क्या होता है कि आप पैसा बहुत कम-कम अर्न कर पाओगे। आपको देखने में लगेगा कि स्टार्टिंग में आपको बोनस मिल जाएगा, तो आप सोचोगे कि हाँ, ये तो काफ़ी अच्छी ऐप है। आपको बोनस मिल जाएगा, सपोज़ ₹70 का विथड्रॉल है, आपको ₹50 बोनस मिल गया, ठीक है ना? तो आप सोचोगे ₹20 और करने हैं, तो वो ₹20 करने में भी आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा, ठीक है ना? तो आपको ये टास्क करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, इसलिए मैं दोस्तों आपको एक बढ़िया सी ट्रिक बताता हूँ, जिससे कि आप ईज़िली पैसा अर्न कर पाओगे। दोस्तों हर ऐप का एक फंडा होता है। वो जो यूज़र, आप अगर यूज़र की तरह इसको प्ले करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा। तो सिंपल दोस्तों आपको इनवाइट के ऑप्शन में आ जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे ही मैं इनवाइट के ऑप्शन में आता हूँ तो यहाँ पर लिख रहा है इनवाइट वन फ्रेंड एंड गेट 100 रुपीज़। तो सिंपल दोस्तों, आप जब भी किसी एक दोस्त को अपने इसको रेफरल करोगे तो आपको सीधा 100 रुपए देखने को मिलेंगे, और बाकी जो दोस्तों आपकी अर्निंग होगी, आपका दोस्त जितना इसमें अर्न करेगा उसका आपको 15% का शेयर अलग से देखने को मिलेगा। ठीक है ना? तो जो सबसे बेस्ट तरीका है दोस्तों इन ऐप में अर्न करने का वो है इनवाइट करने का। अब आप ये बोलोगे कि इनवाइट कैसे करें? तो दोस्तों इनवाइट करने का सिंपल सा फॉर्मूला है। जैसे कि आपको पता होगा मैं यूट्यूब वीडियोज़ बनाता हूँ, मैं यूट्यूब की डिस्क्रिप्शन में ये लिंक डालता हूँ। सेम दोस्तों आप अपना कोई भी
यूट्यूब का चैनल बना सकते हो। चैनल बनाने यूट्यूब का आपको टफ लग रहा है तो सिंपल आप टेलीग्राम चैनल बना सकते हो। टेलीग्राम पर आप चैनल बना के आप उसमें यूज़र जोड़ सकते हो, ठीक है ना? ऐसे-ऐसे करके धीरे-धीरे करके आप जब अपना टेलीग्राम अच्छा कर लोगे तो उन मतलब उस टेलीग्राम ग्रुप में आप ये सब ऐप की लिंक डाल सकते हो, जिससे कि आपकी अर्निंग अच्छी हो पाएगी। अगर आप सोचते हो कि ऐसे आपको अर्निंग करनी है तो इसमें दोस्तों काफ़ी मुश्किल हो जाएगा आपको, क्योंकि आपको 1-1 रुपए, 2-2 रुपए ऐसे करके टास्क मिलेंगे और आप धीरे-धीरे बोर हो जाओगे और आप पैसा जो है वो विथड्रॉल भी नहीं कर पाओगे। तो सिंपल है दोस्तों, ऐसी ऐप पर ट्रस्ट ज़्यादा मत करना, ठीक है ना? अगर आप टाइम ज़्यादा अपना इन सब चीज़ों पे लगा रहे हो तो मत लगाना। अगर आपके पास अच्छा खासा टेलीग्राम है या अगर आप सोच रहे हो कि अच्छा खासा आप टेलीग्राम बना लोगे, यूज़र उसमें जोड़ लोगे, तब जाके दोस्तों आप इन सब ऐप को यूज़ कर पाओगे। तो दोस्तों मेरा मकसद ये नहीं होता है कि मैं आपको बस मैं अपनी वीडियो में आपको सिंपल ये बता दूँ कि इसमें अच्छी अर्निंग हो जाएगी। मेरा सिंपल सा मतलब रहता है कि मैं आपको सच्चाई बताऊँ ऐप के बारे में, जिससे कि आपका टाइम वेस्ट ना हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही था। आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करना और अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं डेली बेसिस पे दोस्तों आपके लिए नई-नई ऐप लाता हूँ, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्तों।